अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपका अपना मैकेनिक मोहम्मद नईम। आज हम आपको सिखाएंगे कि 70 हो, रोड प्रिंस हो, चाइना की कोई भी गाड़ी हो, ठीक है, आप उसका गरारी सेट कैसे चेंज करेंगे। आइए आपको सिखाते हैं कि ये कैसे चेंज किया जाता है। ये देखिए, ये इसका टप है, ठीक है। सबसे पहले आपने इसके गे लीवर को खोलना। ये गे लीवर का एक बोल्ट है, ये लीवर है। इसके बाद ये मैग्नेट कवर है, ठीक है, इसे टापा भी कहते हैं। इसके बाद ये खोलना, ये इसके 3 बोल्ट होते हैं। इसके बाद ये गरारी है। गाड़ी को गियर में डाल लेना है सबसे पहले आपने, ताकि ये बोल्ट जो है ना इजीली खुल सके। गियर में डालने से ये होता है कि ये गरारी जाम हो जाती है, ठीक है, और ये बोल्ट जो है इजीली खुल जाते हैं। ये इसका लॉक है। अब ये उसके बाद ये ब्रेक का नट है, ये आपने खोलना है। ये देख रहे हैं, ये नट है, ये आपने खोलना है। इसके बाद ये 17 की चाबी की मदद से ये नट है इसका, ये खोलेंगे। ये नट खुल गया। ये इसकी चिड़ी है, ठीक है, चैन को एडजस्टमेंट करने के लिए। ये खोलने के बाद ये इसका नीचे नट है, झटका पतरी का, ये देखें, ये खुल गया। ये खोलने के बाद ये एक्सल जो है ना इजीली बाहर आ जाएगा, ये देखें। ये इसका व्हील बाहर आ गया। ये इसके ड्रम रबड़ है, ये इसके ब्रेक शू है, ठीक है, ब्रेक शू। इसके बाद ये गरारी गोट है, जिसका नट खोलना अपने। ये देखेंगे, ये गरारी गोट का नट है, ये चिड़ी है। ये इसके गरारे का बैरिंग है, ये खराब हो चुका है। नया बैरिंग डालेंगे इसके लिए। बैरिंग आपने जब भी डालना तो बैरिंग वाली जगह पे आपने ग्रीस लाजमी लगानी है, ताकि इसकी वजह से हब ना टूट जाए। बाद बात होता है कि जगह खुशक होती है, उसकी वजह से जो है ना फिर हब टूट जाती है जब बैरिंग के साइड जाती है। अब ये बड़ी गरारे डालेंगे, गरारे साइड की। ये इसके लॉक होते हैं, ये लॉक इस वजह से लगे होते हैं ताकि इसके जो बोल्ट है ना वो खुले ना। क्योंकि अगर इसके बोल्ट खुल जाए तो इसकी वजह से कोई भी हादसा हो सकता है।
जैसे ही आपने ये गरारी उतारी थी, जैसे ही आपने ये गरारी बिठा देनी। अब बकाया काम सेम ही है, जैसे जैसे आपने ओपन किया था वैसे वैसे आपने इसे क्लोज कर देना। अगर आप सारा काम मशीन के बगैर कर रहे हैं तो फिर आपने जो है ना इसकी कसाई फुल रखनी है, जहाँ तक इसकी कसाई डल सकती है। ये देखें, ये इसकी गरारी बोट है, ये बैरे के अंदर वैसे फिट हो जाएगी इजीली। ये छोटी बोट होती है इसके ऊपर लगाने के लिए, कहाँ के गरारे का जो है ना चिमटे से वाया बना रहे हैं। इसके ऊपर ये चिड़ी आनी है। अभी आपने व्हील को खोलना है, तो व्हील को खोलने के बाद इसके ब्रेक्स पर रेक मार ज़रूर मारना है। रेक मार मारने से ये है कि इसकी गिरफ्त जो है ना आगे से काफ़ी बेहतर हो जाती है, ठीक है ना। ये जो इसके ऊपर डस्ट जमी होती है ये क्लियर हो जाती है। इसके बाद आपने ये व्हील के अंदर रेक मार लाजमी लगाना है, जहाँ पे ब्रेक से बैठते हैं, ठीक। इसके बाद आपने जैसे आपने खोला था ना वैसे वैसे आपने फिट कर देना। ये इसके अंदर ऐसे लग गया, ठीक है। अब ये ड्रम रबड़ के चार जगह पे सुराख है, ठीक है ना। ये हब की चार तरफ ये किल्ली है, ये दिखाइएगा, ये देख रहे हैं। ये जो किल्ली है ना ये इस सुराख के अंदर है, ठीक है। इस सुराख के अंदर आएगी तो आपका व्हील की जो है ना फिटिंग वो प्रॉपर बैठेगी। ये देखें, ये सुराख है, ये सुराख के अंदर ऐसे ये ये व्हील आपका बैठ चुका है। अब जैसे जैसे आपने जो जो चीज़ खोली थी वैसे वैसे आपने ये फिट कर देना। इसके बाद ये घोट है, ये घोट यहाँ पे आती है, ठीक है। और एक बात, इसके बाद ये एक्सल को जैसे जैसे आपने जो सा इसका पुर्जा निकाला था ना वैसे वैसे आपने इसे फिट कर दिया, ठीक है। ये इसकी दूसरी चिड़ी है। ये झड़का पतरी का जो है ना, झड़का पतरी का ये बोल्ट है। जैसे जैसे आपने इनको खोला था ना वैसे वैसे आपने दोबारा इनको फिट कर दिया। ये ब्रेक राड है, ये ब्रेक राड, ये ब्रेक राड का नट है। ये वैसे इसके ऊपर जैसे आपने खोला था वैसे ही आपने लगा।
अब ये तो हो गया नाज़रीन, ये वैसे ही जैसे गरारी ये देखें सुकून से निकल आई ये गरारी। इसके बाद ये चैन है, ये चैन का लॉक है, ठीक है। ये लॉक आपने एक तरफ इसका कट होता है ताकि दूसरी तरफ आप पुश करेंगे तो ये बाहर निकल आएगा। ये देखें, ये गरारी है, छोटी गरारी। ये छोटी गरारी का लॉक है। ये इसके बोल्ट हैं दो। ये इसका गेट डालना आपने, गेट डालने के बाद ये इसकी एक साइड डाल देंगे। ये देखें गेट डाल दिया, ये देखें ना गरारी आगे जा रही है ना गरारी पीछे जा रही है। ये देखें, अब इसका गेट निकालूंगा। ये देखें, अब ये जिधर ये घूमना शुरू कर दे। आपने जब भी ये गरारी खोलनी है तो आपने इसका गेट डाल देना। ये देखे जी, ये इसका चैन है। नया जो गरारी सेट होता है ना, उसको चैन और उसके चैन को ग्रीस और ऑयल पहले से लगा होता है। ये जैसे आपने खोला था वैसे ही आपने इसको दोबारा फिट कर देना। ये आपको एक एक चीज़ प्रॉपर इसलिए बताई जाती है ताकि आप जो ना हमारी वीडियो को देखें आप ये इजीली खुद फिट कर सकें। ये इसका बोल गेयर लीवर का जैसे ही आपने खोला था वैसे ही आपने इसको फिट कर देना। अब जो सबसे अहम चीज़ है, ठीक है, जब भी आपने नया गरारी सेट डालना है ना, तो ये गरारी पीछे वाली और आगे वाली गरारी, ठीक है, इसके ऊपर आपने पीछे से देखना है कि ये जो गरारी है आगे वाली गरारी के ऊपर चैन बिल्कुल लेवल है, एक ही लाइन में है, ठीक है, आगे पीछे तो नहीं है। ये देखें ना आगे, ये इसका चैन जो है ये देख रहे हैं, ये बिल्कुल सीधा चल रहा है, ठीक है। बस आपने ये चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि पीछे वाली गरारी जो है ना आगे वाली गरारी के बिल्कुल सामने होनी चाहिए, ठीक है। इससे चैन आपका जो है ना बिल्कुल सीधा चलेगा और ख़राब भी नहीं जल्दी होगा।
जी आज आपको हमने सिखाया है कि 70 या चाइना का गरारी सेट जो है ना वो कैसे चेंज करते हैं। मुश्किल तो कुछ भी नहीं है, बड़ा ही आसान है। और उम्मीद करता हूँ कि आपने ये वीडियो देख के आप ये कभी भी अपने घर में के अपनी गाड़ी का गरारी सेट चेंज करना चाहें तो इजी कर सकते हैं। अगर आप